एक गांव में बूढ़े किसान के आंगन में अमरूद का पेड़ था। रोज कोई चोरी छिपे अमरूद तोड़ लेता तो किसान परेशान हो गया। एक रात वह दरवाजे के पीछे छुपकर देखने लगा। तभी उसने देखा दो छोटे बंदर पेड़ पर चढ़कर फल तोड़ रहे हैं और अपने बच्चों को खिला रहे हैं। किसान का गुस्सा पिघल गया। अगले दिन से उसने खुद ही अमरूद बाहर रख दिए। अब बंदर चोरी नहीं करते और किसान के नए दोस्त बन गए। किसान रोने लगा, फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।